हेलो गाइस, आज मैं आपको काढ़ा बनाना बता रही हूँ इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए। अभी कोरोना काल में सबसे ज़्यादा इसकी ज़रूरत है हमें। तो आइए चलते, इसके लिए आपको क्या सामग्री चाहिए। काढ़ा बनाने के लिए आपको एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा चाहिएगा, एक इलायची, 2-3 लौंग, 3-4 काली मिर्ची और 1-2 तेज पत्ते छोटे टुकड़े। ये थोड़ा सूट पाउडर है, इसकी जगह आप थोड़ा सा टुकड़ा अदरक का भी डाल सकते हैं। अब हम इन सब सामग्री को क्रश कर लेंगे। हमने सारी सामग्री को अच्छे से क्रश कर ली है। अब हम 1 कप पानी लेंगे। उसमें हम सारी सामग्री डाल देंगे। एक बॉईल आने के बाद आप इसे 5 मिनट तक सेम आंच पर अच्छे से बॉईल कर लें। अब हम इसमें थोड़ा गुड़ डाल लेंगे। आप इसकी जगह शक्कर भी ऐड कर सकते हैं। अब आप इसमें स्वाद अनुसार काला नमक डाल लें और थोड़ा सा नींबू रस डाल लें। ये हमारा काढ़ा रेडी हो गया है, खट्टा मीठा तीखा काढ़ा। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए। जय जिनेंद्र।